गर्म तपते रेगिस्तान में सूरज आग बरसा रहा था। हवा इतनी गर्म थी कि रेत भी जलती महसूस हो रही थी। ऐसे में एक बूढ़ा लोमड़ी और उसका छोटा बच्चा लंबे सफर पर चल रहे थे। कई दिनों से पानी नहीं मिला था, मगर बूढ़ी लोमड़ी की आंखों में अब भी हिम्मत थी। छोटा बच्चा थककर पूछता है, माँ, क्या यहाँ कभी ठंडक आएगी? लोमड़ी मुस्कुराकर कहती है, वहाँ चमत्कार जम लकड़ी के अंगारे से दिन पर दिन काम चलता है, कभी तेज धूप, कभी ठंडी रात। माँ कूदती थी। एक शाम आसमान में लाल बादल उड़े, नीचे से ठंडी हवा किसी पानी फूट पड़ता है। सुबह होते ही रेगिस्तान में हरी घास उगने लगती है, पेड़ मुस्कुराते हैं और पशु दूर दूर से पानी पीने आते हैं। बच्चा खुशी से उछलकर कहता है, माँ, हमने रेगिस्तान